बिजनेस करना बुरी बात नहीं है, बहुत अच्छी बात है, करोड़पति बन सकते हैं, लेकिन बिजनेस के गुण होते हैं बेटा। बिजनेस जो करते हैं ना, पहली शर्त वो बहुत मेहनती होते हैं। वो कभी भी किसी भी काम में हाथ डालते हैं तो परफेक्शन तक उस काम को करते हैं। कोई बिजनेसमैन मुझे बता दे जो डिसिप्लिन्ड ना हो और जिसने जिंदगी में कुछ हासिल किया हो। टाटा, बिरला, अंबानी, अडानी, इनका ना लाइफ बड़ी डिसिप्लिन्ड लाइफ है। ये हमारी तरह नहीं है। हम नॉर्मल लोगों से बहुत ज्यादा डेडिकेशन इनके अंदर है, बहुत ज्यादा अपने काम के प्रति डेडिकेटेड है बेटा। अगर तू लिखने का काम नहीं करता, बेसिक काम नहीं करता, पढ़ने का, लिखने का, तो फिर जिंदगी में कामयाब नहीं होगा। बिजनेस चलेगा नहीं अगर तेरे अंदर बेसिक ट्रेट्स नहीं है पर्सनालिटी के, जिसमें डिसिप्लिन पहली जरूरत है।